पुलिस की गाड़ियों के बजते सायरन और चमकती बहुरंगी बत्तियों को देखकर असामाजिक तत्वों में हो रही भगदड़। शाम होते ही पुलिस ने निकाला हाका। रीवा शहर में होने वाली घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए नगर पुलिस अधीक्षक शिवाली चतुर्वेदी के नेतृत्व में वरिष्ठ अधिकारियों के निर्देश पर हाका चलाया गया। इस दौरान शहर के सिविल लाइन, सिटी कोतवाली, समान विश्वविद्यालय, चुराहटा, बिछिया के थाना प्रभारी सीएसपी के साथ डंडा लेकर पैदल मार्च करके शहर में घूम रहे संदिग्ध लोगों से पूछताछ करने के साथ ही अंडा ठेला के आसपास खड़े पियक्कड़ों को भी खबर ली गई। ऐसे संदिग्ध लोगों से पुलिस पूछताछ करने के साथ ही नशा आदि करता हुआ पाए जाने पर उन्हें कान पकड़कर उठक बैठक लगवाने के साथ ही समझाइश दी गई कि वे शहर के चौक चौराहों या फिर सड़कों पर इस तरह से नजर न आएं। इस हाका अभियान के पीछे पुलिस का उद्देश्य है कि शहर की सड़कों और चौराहों पर होने वाले नशाखोरी, असामाजिक तत्वों का जमावाड़ा और आर्म्स लेकर घूमने वाले लोगों की पहचान करने के साथ ही ऐसे लोगों को शहर से खदेड़ कर एक अच्छा माहौल बनाया जाना है।